नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं टेक्निकल सागर यूट्यूब चैनल और गैजेट्स रिव्यू में ये रही एक और वीडियो जहां पर मैं रिव्यू करूंगा टोर्नेडो 2 BT RUCF जेब्रॉनिक्स के 2.1 चैनल वाले स्पीकर्स। आइए देखते हैं इनमें कितना दम है और इसके साथ क्या क्या फीचर्स हमें मिलते हैं। अगर इस स्पीकर्स के फीचर्स की तरफ नजर डालें तो इसमें ब्लूटूथ फंक्शंस हैं, LED आपको सामने नजर आती है। अगर आप गाना प्ले करते हैं ट्रैक नंबर वगैरह सब नजर आता है। आप ब्लूटूथ से भी इसको ऑपरेट कर सकते हैं। इसके अंदर ब्लूटूथ फंक्शन है तो आपको वो स्क्रीन पर भी नजर आ जाएगा। ये USB को सपोर्ट करता है, SD कार्ड MMC कार्ड को सपोर्ट करता है। इसमें MP3 WMA फाइल फॉर्मेट दोनों ही सपोर्ट करते हैं। बिल्ट इन FM मिल जाता है। अगर आप FM रेडियो के शौकीन हैं तो यहाँ पर आप FM भी सुन सकते हैं। सामने आपको मिल जाते हैं माइक्रोफोन के 2 जैक, जो कि बड़े वाले एनालॉग जैक है जहां से आप कैरोके फंक्शन का फायदा उठा सकते हैं। अगर आपको मेरी तरह गाना गाने का शौक है तो आप गाने भी गा सकते हैं। ये फुली रिमोट कंट्रोल है। इसके साथ आपको नॉर्मल केबल्स वगैरह भी मिलते हैं। इसका डिज़ाइन बहुत ही स्टाइलिश है और इसकी एक चीज़ इसको बहुत ही यूनिक और स्टाइलिश बनाती है कि इसमें सारे LEDs लगे हुए हैं और वो LEDs वक्त के साथ साथ कलर्स चेंज करते हैं। सामने की ओर जो आप बड़ा सा बटन देख रहे हैं ये वॉल्यूम कंट्रोल है। इससे आप वॉल्यूम कंट्रोल कर सकते हैं। या तो आपने इसको इनपुट दिया हुआ है केबल से, या तो आपने इसको इनपुट दिया हुआ है अपने मोबाइल फोन से, क्योंकि ये ब्लूटूथ को भी सपोर्ट करता है। साइड में आप 2 चैनल्स देख सकते हैं जिन्हें सबवूफर्स भी कहा जाता है। उसमें 2 स्पीकर्स हैं, 2 स्पीकर्स हैं और बीच में एक ट्विटर भी लगा हुआ है जो कि छन छन की आवाज़ क्रिएट करता है, जिससे साउंड और ज़्यादा इंप्रूव होकर आती है। पीछे की ओर देखें तो यहाँ पर LED के प्लग लग रहे हैं, क्योंकि दोनों चैनल्स में LED सपोर्ट करता है। LED जलती है। साथ ही साथ स्पीकर्स कनेक्ट करने के जैक भी दिए हुए हैं। बात की जाए स्पीकर्स के प्राइस की तो स्पीकर्स का प्राइस आपको 11,000 के आसपास पड़ेगा। 2.1 स्पीकर 11,000 रुपये में इसकी कीमत कहीं ना कहीं मुझे ठीक भी लगती है और कहीं ना कहीं थोड़ी ज़्यादा भी नज़र आती है। ये टोटली डिपेंड करता है कि आप इतने पैसे इन्वेस्ट करना चाहते हैं। लेकिन मैं आपको बता देना चाहूँ, मेरे पास 5.1 चैनल का एक सोनी का स्पीकर है। उससे इसकी साउंड कुछ ज़्यादा है, लेकिन सराउंड साउंड का इतना मज़ा नहीं आ पाता है क्योंकि ये 2.1 चैनल वाले स्पीकर्स हैं। तो ये बस थोड़ा सा माइनस पॉइंट लगा। बाकी इसकी साउंड क्वालिटी, इसका बेस और इसकी जो आप हिंदी में धुमक बोलते हैं वो बड़ी खतरनाक है। काफ़ी अच्छा स्पीकर है। अगर आपके पास आपका बजट अगर 11,000 10,000 है, या 10,000 भी अगर आपका बजट है, तो आप उसको 1,000 एक्सटेंड करके स्पीकर्स ले सकते हैं। बाकी मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ, आपको ये स्पीकर्स दिखने में कैसा लगता है। इसकी आवाज़ तो आप सही से नहीं जान पाएंगे, लेकिन मैं पूरी तरीके से कोशिश करूंगा कि मैं आपको बेटर से बेटर साउंड इसकी सुना पाऊँ। तो आइए देखते हैं ये स्पीकर्स कैसे साउंड करते हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि मैं अपने हर गैजेट रिव्यू में बोलता हूं कि अगर आपको ज़रूरत है, अगर आपको पसंद है तो आप खरीदिए, क्योंकि मैंने ये स्पीकर्स अभी कुछ दिन पहले ही लिए हैं। मेरे पास कुछ दिनों पहले के लिए ये रिव्यू के लिए आए हैं, तो इसके बारे में मैं पूरी तरीके से आपको नहीं बता सकता। मैंने यहाँ पर बस आपको ये स्पीकर दिखा दिया है। अगर आपको इसकी आवाज़ और इसका लुक पसंद आता है तो आप इसे कंसीडर कर सकते हैं। आपके ऊपर कोई भी ज़बरदस्ती में नहीं कह रहा। मेरी ओपिनियन से आप पूछेंगे तो ये स्पीकर्स काफ़ी अच्छे हैं। इस प्राइस रेंज में देखा जाए तो अगर 5.1 होते तो और बेटर होता, लेकिन 2.1 के नज़र से अगर इसे देखा जाए तो ये बहुत ही अच्छे स्पीकर्स हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। थैंक यू सो मच एंड गुड बाय।